हेलो गाइस, देख सकते हैं आज हमारे पास एक मिक्सी मोटर आया हुआ है जो कि इसमें मोटर ख़राब है। इसमें मोटर चेंज करना है, दिखाते हैं आप लोग को। वीडियो में बने रहे। मोटर कैसे चेंज करते हैं। सो मिक्सी के चारों नट को सबसे पहले खोलना है। ये खोल लेने के बाद उसके अंदर रोटरी स्विच का कनेक्शन रहता है, ऑटो कट का कनेक्शन रहता है, सबको वायर कनेक्शन सबको खोल लेना है। फिर खोल लेने के बाद फिर से बॉडी के अंदर चारों नट रहता है जो कि मोटर टाइट किया हुआ रहता है। फिर ये खोलने के बाद मोटर को बाहर निकालना है और नया मोटर को उसमें लगाना। उससे पहले 4 को वाशर गार्नेट लगता है, उसको लगा लेना है, मोटर टाइट रहे। उसके बाद उसमें लगा देना है, मोटर को सेट कर देना है। उसके बाद फिर से उसमें बॉडी लगा देना है, बॉडी को ऊपर से लगा देना है और उसमें जो कवर रहता है वो भी लगा देना है। बॉडी लगाने के बाद फिर से मिक्सी को पलट देना है। उसके नीचे 4 गो स्क्रू रहता है तो चारों स्क्रू को फटाफट कस लेना है। उसके बाद फिर जो रोटरी स्विच का कनेक्शन रहता है उसको कर लेना है। कनेक्शन हो जाने के बाद फिर ऑटो कट को कनेक्शन कर देना है। फिर वहाँ पे हो जाने के बाद ढक्कन को लगा के चारों नट को कस देना फटाफट। उसके बाद फिर उसमें कपलिंग को लगा देना। फिर इसमें आप चेक करके फाइनल देख सकते हैं ये हमारा मोटर सेट हो चुका है और ये चल भी रहा है।